मॉर्निंग गाइस, ये मैं आपको दिखा रही हूँ चूजा। इसका नाम हमने गोलू रखा हुआ है। देखिए कितना क्यूट है। ये देखिए और तो ये बड़ा प्यारा है। देखो इसको छलांगे मारनी भी आती है। वो देखिए जंपिंग करता है। सोनू कभी कभी जंपिंग भी कर लेता है। देखिए कितना प्यारा है। और भी बड़ा कुछ करता है। जिस जंपिंग भी आती है इसको। हम आपको दिखाएंगे चूजा। जब हम लेके आए थे ना तब इतना छोटा सा था। अब हमने इसको पाल के थोड़ा सा बड़ा कर दिया। और इसको ये मार था ना, इसकी आइज छोटी थी, हमने पैनाडोल पिला के बड़ी कर दिया। तो कितना प्यारा माशाल्लाह लग रहा है। इसकी सेहत कितनी प्यारी हो गई है। देखिए इसको चलना आता है। और ये देखिए जब ये थोड़ा सा बड़ा होकर मुर्गी बन जाएगा मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए इसको जंप भी आती है। इसको जंप बड़ी प्यारी आती है, लेकिन अभी इसका दिल नहीं कर रहा। ये देखिए ये चढ़ भी जाता है। ये देखिए कहाँ घुस जाता है, बार बार ऐसे ही घुसता है। उसको नींद आती होती है ना तो ऐसे ही करता है। देखें गाइस, देखें अब यहाँ से भागने की कोशिश करता है, कर रहा है। ये देखें ऊपर चढ़ गया। इसके ये देखिए जब ये दौड़ते तो प्यारा लगता है। देखिए